चाइना ने अनलीश कर दिया है अपने J-31B तैयारे, और इसकी डिटेल रिपोर्ट मैंने ये बनाई है। और इसको देखें, अब आर्म्स रेस बड़ी ख़तरनाक चीज़ होती है, लेकिन दुनिया के ममालिक जो है इस चीज़ से बाज नहीं आ रहे। और जब ये एक कैंप में जो ममालिक हैं वो इस आर्म्स रेस को आगे लेकर चलते हैं, तो दूसरी जो कैंप है या उनके जो अपोजिंग ममालिक होते हैं उनको मजबूरन जो है उस रेस में हिस्सा लेना पड़ जाता है, बिकॉज हर एक मुल्क के लिए जो उसकी सॉवरेनिटी है, उसकी जो आज़ादी है, उसका फ्रीडम, वो सबसे ज़्यादा कीमती एक चीज़ होती है। सो प्लीज़ ज़रूर देखें और शेयर भी करें प्लीज़ मेरी ये वीडियो।